मेरा चैनल मी एंड माय रिव्यूज़। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आज मेरा ये चौथा पांचवा वीडियो है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने एक नया गेम डिस्कवर किया है, मतलब खोजा है प्ले स्टोर से, जो कि काउंटर स्ट्राइक खेलने वाले लोगों को बहुत पसंद आएगा। ये लाइक काउंटर स्ट्राइक ही है, मतलब मोबाइल वर्जन, और बहुत अच्छा है। और मैंने इसे खेला है, काफ़ी थर्ड पर्सन वीडियो गेम है, मेरे मोबाइल ही पे है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कैसा है, और इसका मेरे पास मोड भी है। तो आइए शुरू करते हैं। स्टैंड ऑफ, आपको बस गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और स्टैंड ऑफ लिखना है और आपको ये गेम मिल जाएगा। और ये जो गेम है 152 MB का है, 152 MB, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, लेकिन ये इंटरनेट से चलने वाला गेम है, नॉट ए ऑनलाइन। हाँ, और इसे आप अपने दोस्तों के साथ खेल भी सकते हैं, मल्टीप्लेयर, घर बैठ कर भी और कहीं से भी। बस एक क्रिएट, वो भी मैं बताऊंगा आपको कैसे करना है। पहले मैं आपको गेम दिखाता हूँ कैसा है। ओके, कनेक्टिंग विद गूगल प्ले, जो कि नहीं होगा क्योंकि मेरे पास मोड है इसका, अनलिमिटेड बुलेट्स का। देखिए, बस बस गेम में क्या है मैं आपको अभी समझाता हूँ। जो इवेंट, सॉरी फॉर द नॉइस। हाँ, तो देखिए फ्रेंड्स, इधर तीन आपको ये सब दिख रहे हैं, इनमें इन्वेंट्री जो है, इसमें आपको गन्स मिलेंगी, लेकिन ये सिर्फ एक्टिवेट होने पर ही मिलेंगी। इसमें क्या है गेम में, ये रहे मोड्स। तो जो प्ले विथ फ्रेंड्स है, उसके लिए आपको अपने यहाँ पे क्रिएट करना होगा रूम, और पब्लिक गेम पे ओके कर देना होगा। तो पब्लिक गेम्स पे क्या होगा कि आपके जो आसपास का एरिया जितना भी होगा वो सबके पास कैच करेगा। कोई इसमें वाईफाई वाला झंझट नहीं है ना कुछ है। बस यहाँ पे अपना गेम आईडी लिखना है, जैसे मैंने लगा SBS डन पब्लिक गेम। ओके, क्रिएटर रूम। अब यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। ये मल्टीप्लेयर मोड है, मैं बता रहा हूँ आपको। टीम डेथ मैच, इसमें कैप्चर फ्लैग मैच, आर्म्स रेस, स्नाइपर डुअल। स्नाइपर डुअल तो आप समझ ही गए होंगे, इसमें स्नाइपर भी आपके पास भी आओगे, अपोनेंट के पास भी। आर्म्स रेस, इसमें स्टार्टिंग से गन मिलेंगी आपको, जैसे कि इसमें बहुत सारी गन है तो आपको गन मिलेंगी। उन एक एक करके आपको गन की लेवल बढ़ता जाएगा, उतनी अच्छी आपको गन मिलती जाएगी। मतलब जितने आप आदमी को मारोगे उसी हिसाब से आपकी गन बढ़ती जाएगी। अप्रोचिंग टू स्नाइपर भी। और ये कैप्चर, आपको फ्लैग मिलेंगे, आपको फ्लैग कैप्चर करने होंगे अपने और दूसरे दुश्मनों के। यह टीम डेथ मैच है, इसमें आपको अपने दोस्तों के जितने मारेंगे अपोनेंट, उसके हिसाब से आपको पॉइंट मिलेंगे। और उस टाइम, इसमें 9 मिनट का टाइम मिलेगा, उसके अंदर आपको मारना होगा। ठीक है, तो दोस्तों मैंने आपको टाइम मैच करता हूँ। आपको देखिए क्या होगा, एपीके डुअल। ओके, आप बुधवार की डेट हम फाइनल कर रहे हैं, 19 तारीख की। वेटिंग फॉर अदर प्लेयर। मुझे, अब मैं आपको यहाँ पे मैं खेला हूँ तो किसी को नहीं देखा है, कोई है ही नहीं इस समय, तो मैं आपको कैसे समझाऊँ, इसलिए मैं ये दिखाने के लिए मल्टीप्लेयर। ठीक है, अब मैं आपको खेल के दिखाता हूँ गेम कैसा है। मल्टीप्लेयर मोड मैंने बता ही दिया कैसा है। और ये रहा, अब ये डायरेक्ट मोड है, फाइंड गेम, सीधे सीधे मैप पे ओके कीजिए, जो भी आपको सही लगे उस पर। दैट्स वन। ये कमज़ोर है, तो ये वेपनरी है, इसे ओके कीजिए। अब यहाँ पे जो अनलॉक होंगी वो ऐसे बन के आएंगी। SMG, आपको SMG मिलेगी खुली, क्योंकि आप जब स्टार्ट करेंगे। लाइक मैंने अपनी फेवरेट चुनी है, जो मैंने अनलॉक कर रखी है सारी। ये रही मेरी AK-47। देखिए,
ये देखिए थर्ड पर्सन है, काफ़ी अच्छा गेम है। ये जो आपको दिखा रहे निशान, ये बुलेट का है। इसे बुलेट चलेगी और इससे आपकी गन चेंज हो जाती है। कोई भी ले इसे चेंज, मतलब जो आपकी सेकेंडरी वेपन है। क्या बात है भाई, कोई दिखाई नहीं दे रहा। अब इस समय तो कोई उपलब्ध नहीं है यहाँ पे, बस यही है, जो भी है यही है, बाकी कुछ नहीं है। यहाँ पे आपको रैंक दिखाई जाएगी कि आपने कितने प्लेयर्स मारे हैं, कितने नहीं। ये चैट आपस में करने के लिए, ये हेल्थ है, बाकी आपकी मर्जी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। चलिए, ओके, यस। तो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल, और मैं आपको आगे भी इससे अच्छी गेम दिखाऊंगा, बढ़िया।